नगर पालिका में हुआ मार्ग ड्रिल का आयोजन। आग से बचाव हेतु किया गया प्रशिक्षण। शासन के निर्देशानुसार छतरपुर नगर पालिका परिषद द्वारा एक विशेष मार्ग ड्रिल का आयोजन किया गया। इस ड्रिल का उद्देश्य था शहर में आगजनी जैसी आपदाओं से निपटने के लिए फायर ब्रिगेड अमले को प्रशिक्षित करना। इस अवसर पर नगर पालिका में पदस्थ अधिकारियों और कर्मचारियों ने भाग लिया और फायर सेफ्टी की महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त की। शहर शशि प्रभा सिंह सब इंजीनियर ने बताया कि यह ड्रिल शासन के निर्देश पर कराई जा रही है। मकसद है कि नगर में अगर कभी कोई आगजनी जैसी घटना हो तो हमारा अमला तत्परता से कार्य कर सके। वहीं नीतीश चौरसिया सब इंजीनियर ने बताया कि हमने आज जो ट्रेनिंग ली है उससे फायर फाइटिंग में काफ़ी मदद मिलेगी। यह जानकारी ग्राउंड लेवल पर बहुत उपयोगी है। इस तरह के प्रशिक्षण से हम रियल सिचुएशन में और बेहतर तरीके से रिस्पॉन्ड कर पाएंगे। यह बेहद जरूरी और उपयोगी अभ्यास था। इस ड्रिल से नगर पालिका के कर्मचारियों को न केवल आगजनी से निपटने की तैयारी मिली बल्कि आपदा प्रबंधन में भी दक्षता बढ़ी। इमरजेंसी केस में जब हमारे बिल्डिंग में या भवन में आग वगैरह लगती है तो किस प्रकार से हमारे ऑफिस के कर्मचारियों को रिस्पॉन्स करना चाहिए, किस प्रकार से उनको एक हैंड्स ऑन ट्रेनिंग दी गई है कि कभी एक आग जो हम खुद काबू कर सकते हैं उसको किस प्रकार से किया जाना है, फायर सिलेंडर को हमें कैसे चलाना है, कितने प्रकार के फायर सिलेंडर होते हैं और किस प्रकार की आग को किस प्रकार के सिलेंडर से हमें बुझाना है। फायर ब्रिगेड को अगर ऑपरेट करने की नौबत आए तो फायर ब्रिगेड को किस प्रकार से ऑपरेट करना है और आग किस प्रकार से बुझाई जाना, ये हमारे कर्मचारियों को आज नगर पालिका की